हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल एक्सट्रीम जीके स्टडी पर। फ्रेंड्स, आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं सामान्य ज्ञान के टॉप 31 क्वेश्चन से। तो चलिए देखते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछे गए हैं और आने वाले हर एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। क्वेश्चन है, संगे मील से मुलाकात गौतम घोष द्वारा निर्देशित किसके जीवन पर एक वृत्त चित्र है? इस क्वेश्चन का सही जवाब है पंडित बिस्मिल्लाह खां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काला रामनाथ सिंह किस घराने से संबंधित है? सही जवाब होगा मेवाती घराना। अगला क्वेश्चन है, आजादी के समय कितनी रियासतें थीं? सही जवाब होगा 556। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कश्मीर का राजा किसे कहा जाता है? सही जवाब रहेगा राजा हरि सिंह। अगला क्वेश्चन, ओ रक्त समूह वाला व्यक्ति किस रक्त समूह वाले व्यक्ति से रक्त ले सकता है? इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा सिर्फ ओ रक्त समूह वाले व्यक्ति से। नेक्स्ट है, 2023 में पद्मश्री प्राप्त करने वाले हेमंत चौहान किससे जुड़े हैं? क्वेश्चन का सही जवाब होगा गुजराती संगीत। अगला क्वेश्चन क्या है, किस संगीतकार को कला के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए पद्म भूषण पुरस्कार 2022 मिला? सही जवाब रहेगा राशिद खान। अगला क्वेश्चन है, किस रुधिर वर्ग में किसी भी प्रकार का एंटीजन नहीं पाई जाती है? सही जवाब होगा ओ रक्त समूह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के रक्त में WBC की कौन सी किस्म अधिक पाई जाती है? सही जवाब होगा न्यूट्रोफिल्स। अगला क्वेश्चन है, कौन सा उत्तराखंड का पहला गुरुत्व बांध है? सही जवाब होगा सोन बांध। नेक्स्ट है, धरोई बांध किस नदी पर बनाया गया है? सही जवाब रहेगा साबरमती। अगला क्वेश्चन है, अधिक ऊंचाई पर मानव शरीर में लाल रक्त कणिकाएं संख्या में बढ़ जाती हैं। क्वेश्चन का सही जवाब होगा संख्या में बढ़ जाती हैं। नेक्स्ट है, भगवान महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? सही जवाब जमाल। अगला क्वेश्चन है, तैमूर लंग ने किस वर्ष में भारत पर आक्रमण किया? सही जवाब 1398। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौन बेल पहाड़ी एवं तिलैया बांध किस नदी पर बनाए गए हैं? सही जवाब रहेगा बराकर नदी पर। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का गांधी सागर बांध किस नदी पर बनाया गया है? सही जवाब चंबल। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तिलैया बांध भारत के किस राज्य में स्थित है? सही जवाब झारखंड राज्य। अगला क्वेश्चन है, महावीर का जन्म किस क्षत्रिय गोत्र में हुआ था? सही जवाब इक्ष्वाकु वंश। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? सही जवाब ऋग्वेद। अगला क्वेश्चन, सोमाशिला बांध किस राज्य में स्थित है? सही जवाब आंध्र प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित बसंती बिष्ट किस राज्य से संबंधित भारतीय लोक गायिका हैं? सही जवाब रहेगा उत्तराखंड। नेक्स्ट है, वह कौन से अनुच्छेद के तहत सारे देश में समान नागरिक व्यवस्था लागू है? सही जवाब होगा अनुच्छेद 44। नेक्स्ट, विभाजन के समय कितनी जनसंख्या का विस्थापन किया गया? सही जवाब 8 मिलियन। अगला है, गांधी जी की हत्या कब हुई? सही जवाब 30 जनवरी 1948 को।
अगला क्वेश्चन है मानव रक्त में कितना प्रतिशत प्लाज्मा मौजूद होता है? सही जवाब रहेगा 60%। नेक्स्ट है रुधिर के प्लाज्मा में किसके द्वारा रक्त का एंटीबॉडी बनता है? सही जवाब रहेगा लिम्फोसाइट के द्वारा। अगला क्वेश्चन मनुष्य में सामान्य निरन्न रुधिर शर्करा स्तर प्रति 100 ml रुधिर होती है 80 से 100 mg। सही जवाब। नेक्स्ट है प्रसिद्ध संगीतकार अबान मिस्त्री किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? सही जवाब रहेगा तबला। नेक्स्ट है जब कोई बाहरी पदार्थ मानव रुधिर प्रणाली में प्रविष्ट होता है तो प्रतिक्रिया कौन प्रारंभ करता है? सही जवाब रहेगा WBC। नेक्स्ट टिहरी बांध किस नदी पर बना है? सही जवाब होगा भागीरथी। अगला क्वेश्चन है कौन सी रक्त वाहिकाएं साफ रक्त फेफड़ों से हृदय में ले जाती हैं? सही जवाब होगा फुफ्फुस। सही जवाब है फुफ्फुसीरा। तो फ्रेंड्स, आपने देखा आज की वीडियो में हमने सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस किया। मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो पसंद आए लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।